हेलो दोस्तों, ये वर्लपूल का टॉप लोड का वॉशिंग मशीन है। इसमें बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं। वर्लपूल में अक्सर ही ज़्यादातर मशीनों में यही दिक्कत आने लगती है। इसकी वजह से इसके जो गियर असेंबली होती है, उसमें बेयरिंग होती है, उनकी वजह से दिक्कत आती है। देख सकते 2020 का मॉडल है, लगभग 4-5 साल हो गए, 5-5 साल चल रहा है मशीन की, और अभी से आवाज़ आने लगी है। अधिकतर मशीनों में वर्लपूल की जो होती है उसमें आवाज़ आने लगती है, जो कि इसका गियर बॉक्स में वायरिंग जो लगी होती है वो खराब होने की वजह से आवाज़ आती है। अगर आपकी वर्लपूल की वॉशिंग मशीन है तो उसमें जो गियर बॉक्स होता है उसमें बेयरिंग होती है वो आवाज़ कर रही होंगी, या फिर जो उसका गियर असेंबली होती है वही प्रॉब्लम होने लगती है। वर्लपूल में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये दिक्कत देखने को मिल सकती है। ये देखिए, ये इस खुले में ये देखिए इसका शॉकर भी एक दिक्कत कर रहा है। बाकी एक तरफ नीचे गला भी हिस्सा इसका